close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. वेलकम टू माय चैनल। आप लोगों को अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। VST एक्जोटिक बर्ड्स डेली ब्रीडिंग एंड केयर सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आपको मेरी वीडियो मिले सबसे पहले, जो बिल्कुल फ्री है। हाय फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे नया लॉट है, सारे ब्रीडिंग पेयर हैं। ठीक है, मेरे पास थे 2 महीने पहले, जबकि वीडियो है ये लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगा कि अब क्या प्रोग्रेस है इनकी। अंडे वगैरह दे रखे हैं इन्होंने, अगर किसी भाई को चाहिए हो। ठीक है, सारे ब्रीडिंग पेयर हैं, 8 या 9 ब्रीडिंग पेयर हैं। ठीक है, जिसमें कि ये नहीं, ऑरेंज फेस ग्रीन है, रेड फेस ग्रीन है, पीच फेस ग्रीन है। ठीक है, 2 लोटिनो हुड के अंदर लोटिनो। ठीक है, ऑरेंज हुड का एक पेयर है और एक पीस है फीमेल है। ठीक है, रेड हुड के अंदर, ओपो लाइन के अंदर। ठीक है, हुड में। और फिशर दिखा दिया मैंने आपको, ये है और ऑरेंज फेस है, ये देखो आप बॉक्स के अंदर। ठीक है, सारे ब्रीडिंग करते हैं, मैं सारा सेटअप बटराई। अगर किसी भाई ने लेने हो बॉक्स वॉक्स सब अंडे बच्चे जो भी हैं सारे सेल हो रहे हैं। ठीक है, दिल्ली के अंदर मिल जाएगा ये माल अगर आप बोलोगे तो। ये ऑल टोटल माल सेल के लिए आया हुआ है। ठीक है, वही पेयर है जो मैं पहले दिखाए थे, सारे सेट है। ब्लू भी है वाइट फेस के अंदर, इसके अंदर एक पेयर। ठीक है, जैसा कि आपको दिख ही रहा होगा, एक ब्लू पीछे है, 3 ब्लू के पीस हैं इसके अंदर, जैसे कि आपको दिख ही रहे होंगे। दोबारा वीडियो इसलिए डाली है क्योंकि पहली बार में कोई भाई नहीं देख पाया, वो देख सकता है। 3 ब्लू के पीस हैं, 3 लोटिनो हुड के पीस हैं, 2 पेयर फिशर के हैं, 2 पीच फेस है, 2 ग्रीन हुड के अंदर है रेड में पेयर, और 2 पेयर ऑरेंज हुडी के अंदर। ठीक है, नहीं, एक ऑरेंज हुडी के अंदर है और एक ग्रीन हुडी के अंदर। टोटल मिला के 8 ये 9 पेयर है। जिस भाई को चाहिए कमेंट करें या फिर मुझसे कॉल करें। आप लोगों ने पहले मेरी वीडियो को इतना प्यार दिया, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।